हाउ टू फिक्स Redmi Note 9 Pro हेडफोन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि हेडफोन साउंड प्रॉब्लम आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर हेडफोन साउंड पे प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आपको साउंड जो है अच्छे से सुनाई नहीं देगा। ठीक है, तो प्रॉब्लम दोस्तों आपके जो फ़ोन है उसमें भी हो सकते हैं या फिर आपके जो हेडफोन है उसमें भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो दोस्तों कई बार क्या होते हैं, अगर आपके हेडफोन पे साउंड अच्छे से नहीं आते हैं तो दोस्तों वो हेडफोन सपोर्ट नहीं करने के वजह से होते हैं। ठीक है, और अगर दोस्तों आपके हेडफोन ज़रा से भी टूटा हुआ हो तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको वो सब एक बार चेक करना है। सबसे पहले आप हेडफोन चेक कीजिए कि अगर आपका हेडफोन जो है कहीं से भी टूटा हुआ हो तो उसको आप बदल ही लीजिए। बदलने के बाद दोस्तों आप जो है एक सपोर्टेड वाला हेडफोन ही ट्राई कीजिए। ठीक है, क्योंकि दोस्तों कई जो हेडफोन्स होते हैं सस्ते में मिल जाते हैं तो वो सब सपोर्ट नहीं हो पाते हमारे डिवाइस पे। तो सपोर्टेड हेडफोन यूज़ करें, बोट का आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देखिएगा कि साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स हो जाते हैं। और दोस्तों हमेशा आपने साउंड को यहाँ पर इंक्रीज़ करना ना भूलिए। ठीक है, आप अपने जो वॉल्यूम है उसको इंक्रीज़ करें। साथ ही साथ ब्लूटूथ वगैरह बंद कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर ब्लूटूथ ऑन रहेगा तो कोई ना कोई डिवाइस पे दोस्तों अगर कनेक्ट हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो सकते हैं। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर हेडफोन जो है उसको यूज़ करने से पहले सब कुछ आप एक बार देख लीजिए और अपने मोबाइल को भी एक बार रिस्टार्ट करके चेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको फिक्स कर सकते हैं अगर साउंड का प्रॉब्लम है। ठीक है, बाय एनी चांस दोस्तों आपने ये सारा सॉल्यूशन करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, हेडफोन भी सपोर्टेड है फिर भी दिक्कतें आ रहा है, तो आप दोस्तों यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे हेडफोन टाइप का एक ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो वो सेटिंग कहाँ पर है एक बार हमें चेक करना होगा। तो मैं इसको ढूंढ लेता हूँ कहाँ पर है वो सेटिंग। तो एडिशनल सेटिंग पर तो नहीं है, तो हम जाके देखते हैं साउंड ऑप्शन पे, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो साउंड इफेक्ट यहाँ पर है। तो साउंड इफेक्ट पर जाके दोस्तों MI साउंड इन्हेंसर को ऑन कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर हेडफोन सेलेक्ट करना है। ठीक है, कि आप जो है कौन सा वाला हेडफोन यूज़ कर रहे हैं। तो आप दोस्तों यहाँ पर पहले तो अपना हेडफोन को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अच्छा खासा साउंड जो है मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। बाय एनी चांस दोस्तों इससे काम नहीं बनते तो अबाउट फ़ोन पर जाए और सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, और सॉफ्टवेयर अपडेट करती है आपका जो इशू है, आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अगर हेडफोन साउंड का प्रॉब्लम है तो इसी तरीके से प्रॉब्लम जो है वो कम्प्लीटली फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने। और दोस्तों जाते जाते मैं आपको एक लास्ट जो है टिप्स बता देना चाहता हूँ। अगर दोस्तों पूरा सॉल्यूशन करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आप टेक्नीशियन के पास जाइए, क्योंकि दोस्तों अगर आपके हेडफोन जो प्लग है उसमें खराबी है तो उसके वजह से प्रॉब्लम हो सकते हैं। ठीक है, तो टेक्नीशियन ही वो प्रॉब्लम फिक्स्ड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।